देश के कई प्रदेशों में बारिश से हाल बेहाल है। महाराष्ट्र में बारिश के चलते कई इलाकों में बाढ़ और लैंडस्लाइड से 136 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। यहाँ एनडीआरएफ की 34 टीमें राहत और बचाव कार्य में जुटी हुई हैं। वहीं बिहार में भारी बारिश के चलते कई जिले पानी में डूबे हुए हैं। मौसम विभाग ने बिहार और उत्तर प्रदेश के कई जिलों में अलर्ट जारी किया है। राजस्थान में भी रेड अलर्ट जारी है। यहाँ बारिश के साथ साथ बिजली गिरने की भी चेतावनी दी गई है। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश और हरियाणा में भी अगले 2-3 दिन तेज बारिश आफत लेकर आ सकती है। शेयर और डाउनलोड करें दैनिक भास्कर ऐप।